हेलो दोस्तों, हमारे कबूतरों के घर हैं उनमें कीड़े पड़ गए हैं। तो कीड़ों को हटाने के लिए हम लेके आए हैं उनके लिए दवाई। और दवाई छिड़कने से पहले इन सारे कबूतरों को पहले बाहर कर दिया हमने। ये बच्चे हैं, पहले इनको भी हटा देते हैं। बच्चों को पहले बाहर निकाल देंगे, उसके बाद में फिर पाउडर या दवाई छिड़केंगे जिससे कि बच्चों को नुकसान ना हो। सारे बच्चे को बाहर निकाल दिया। ये देखो, हम बताएंगे कीड़े कैसे पड़ गए। ये देखो, पहले हम इसको ऊपर करेंगे। ये देखो इसमें से कीड़े निकलेंगे। देखो दिखने लगे हैं थोड़े थोड़े कीड़े। और ये देखो दिख रहे हैं दोस्तों, ये ही कीड़े हैं दोस्तों। ये नहीं को मानना है, क्योंकि ये बच्चों को जब बच्चे होते हैं तो कीड़ों खा जाते हैं। कीड़े पूरे बच्चों को, अंडे को खा जाते हैं। तो इनको साफ़ करना बहुत। तो हम लेके आए हैं ये पॉइजन BSC 50। तो हम इसको अब सारे कीड़ों के जो जाल होता है, कबूतरों का जाल होता है, उनके कीड़ों के चारों तरफ हम डाल देंगे। तो सारे कीड़े जो भी हैं, सारे कीड़े मर जाएंगे। तो आइए हम दिखाते हैं आप लोगों को।